Good evening, everyone, and welcome to the world of the International Fab Talks. It's always a honor and privilege to connect with wonderful people across the world. It could be India, it could be any part of the world. We find talent, we find people who are ready to share their expertise with you, to encourage you to do your best, because they have done their best, they are doing their best as well, and improving themselves. Friends, we have a lovely, lovely friend joining us all the way from Rajasthan. Nagaur, Rajasthan. She's a beautiful lady with a beautiful mind and beautiful fingers. She's an artist in a beautiful way, very creative. Join us, friends, to welcome our celebrity and guest for today on the International Fab Talks. She's Miss Monica Katari, a wonderful person. We'll get to know more about her. First, let's say hi to her and then start the session. Hello, ma'am, and welcome to the session, dear. Hi, Andrea. Good evening. Good evening, ma'am. Thanks a lot. I really appreciate it. Thank you, dear. बहुत बहुत धन्यवाद मैम. आप हमारे लिए वक्त निकाले हैं. Thank you so much. Yes, we are looking forward to what you are going to share. आपके परमिशन के साथ आपके प्रोफाइल थोड़ा शेयर करने के बाद में we start the session. जी बिल्कुल. Yes, dear. Dear friends, ये अच्छा मौका है सभी के लिए. क्या सीख सकते हैं अपने फ्री टाइम में, क्या कर सकते हैं. हमेशा हम रोते रहते हैं कि भाई हम क्या करें टाइम के साथ. और अगर आपके साथ अंदर कुछ अच्छा हुनर है तो उसको पैशन में बदल के उसको एक फाइनेंशियल रूप भी दे सकते हैं, आप कमा भी सकते हैं इसके साथ. तो कैसा, ये जानेंगे हम मोना मैम से, देखेंगे व्हाट शी इज रियली फोकसिंग ऑन. मोनिका कटारे मैम इज जॉइनिंग अस फ्रॉम राजस्थान, नागौर राजस्थान, अ स्मॉल लिटिल विलेज इन दैट प्लेस. एंड डियर फ्रेंड्स, शी इज द फाउंडर ऑफ मोना आर्टी, दैट्स रियली नाइस. And she specializes in speed thread painting. Now, what is speed thread painting? मुझे नहीं मालूम, मुझे सीखना है, देखना है वो है क्या. तो वो एक secret है. तो speed art, you know, that's also called as speed thread painting. She's an artist and she's very good in crafts. And she has given her very best. Let us get to know more about her. She's the founder, as I earlier mentioned, as Mona of Mona RT. So we get to know more, little more. Being a founder of Mona RT, which is an online platform for art and craft, she really belongs to a rural area, that is Nagaur, as I earlier mentioned, that is in Rajasthan. She pursued art since her childhood. She loved being an artist, and Mona ji has completed her MCOM and BEd as well. She worked as a teacher for 14 years, and due to certain health issues, she had to quit teaching, and she did not quit on her dreams. That is, if at all I can't do the teaching part because of my health issue, I do something else which will enable me to be financially independent and help other women to grow. And she has allowed to focus herself on her passion. What is it? Starting online classes in art and craft since the year 2016. Despite the initial skepticism, people will say yes and no, negatives and positives will be there. People will criticize you. In spite of all of that, her unique style and clear teaching attracted over 5,000 students, not only in India, across the world. There are several students who have connected with her and have taken up the classes that she offers, the courses that she offers, and the training sessions that she teaches them with lots of dedication and passion. She's also known for her rare speed thread painting skill. So this is really something unique. We get to know more about it. She has even auditioned for India's Got Talent. She has been making it to the first two rounds. And she's been featured in several top online platforms. And today she is here with us on the International Fab Talks. And several newspapers have shared about her life journey and story as to how Mona RT has gone ahead with all the effort that Monica ma'am has put into making this a success online. Let's get to know more. If she could do it, if Monica ma'am could do it, you also can do it. That's what she says. Agar main kar sakti hu to aap bhi kar sakte hain. To chaliye aur janenge madam ke bare mein, kya karte hain aur kaise karte hain aur aap iska labh kaise utha sakte hain. Chaliye. Hello ma'am, bahut bahut dhanyawad hamare liye thode se waqt nikale. Thank you. Over to you, dear. Thank you. Andrea, Ishwar ne sab insano ko kuch maqsad dekar, kuch purpose dekar yahan par bheja hai. लेकिन हम में से बहुत सारे लोग अपनी आधी से ज्यादा जिंदगी उस मकसद को ढूंढने में निकाल देते हैं, लेकिन जब वो मिलता है तो एक बहुत ही इनर पीस फील होती है, दिमाग बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाता है, सोचने का नजरिया ही बदल जाता है, दुनिया बिल्कुल अलग से दिखने लग जाती है.
तो मैं भी उन्हीं लोगों में से हूँ अब, जिन्हें अपनी जिंदगी का आधे से ज्यादा हिस्सा गुजार देने के बाद फिर अपना पर्पस मिला, अपना मकसद मिला, और मैं बनी मोनिका से मोना। तो ये जर्नी है मोनिका से मोना बनने की। बहुत आसान रास्ता नहीं था मेरा चाइल्डहुड। मैं अपने बारे में कहूं तो मैं एक साधारण सी कलाकार हूं जो अपने आप को अपनी क्रिएटिविटी के थ्रू एक्सप्रेस कर रही हूं, और साथ ही हेल्प करना चाहती हूँ बहुत सारी और लेडीज की अपने टैलेंट को पहचानने में, अपने खोए हुए कॉन्फिडेंस को लाने में, अपनी एक पहचान बनाने में, और अपने अपने आप को एक्सप्रेस करने में। वो उनका कोई भी पैशन हो सकता है, नॉट ओनली आर्ट एंड क्राफ्ट, कुछ भी हो सकता है। वो हो सकता है म्यूजिक, हो सकता है राइटिंग, हो सकता है या कोई और स्किल हो सकता है। तो मेरा मिशन जो है उन सबको, सब लेडीज को, सब जो भी मेरे कांटेक्ट में आ रहे हैं, चाहे वो ऑनलाइन आ रहे हैं चाहे मेरे आसपास आ रहे हैं, मेरा मिशन है उनको प्रेरित करना, उनको मोटिवेट करना कि जिस तरह से मैं अपनी लाइफ में एक चेंज लाई हूँ। हाँ, मेरी लाइफ बहुत बहुत, मैं सोचना भी नहीं चाहती भी स्टेज करती की थी, और आज बहुत ही मैं इनर पीस हैप्पीनेस फील करती हूँ, बहुत क्रिस्टल क्लियर मेरा माइंड है। तो इस स्टेज पर लाने के लिए मैं कोशिश, मेरी कोशिश जारी है ये एक, और यही मेरी एक छोटी सी एक जर्नी है। मैं पली बड़ी हमेशा राजस्थान के एक छोटे से स्मॉल टाउन में, मेरे एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ। हम दो सिस्टर्स थी, लेकिन मेरे पेरेंट्स ने कभी भी रियलाइज नहीं होने दिया कि आप लड़कियां हैं तो आपको, आप कमतर हैं, आप एक कंजर्वेटिव सोसाइटी में रह रही हैं तो आपको दबकर रहना है, या आपको ऐसे नहीं रहना, या आपको एक सर्टेन बिहेवियर करना है। उन्होंने हमें हमेशा मोटिवेट किया, सपने देखना सिखाया, उन्होंने कहा बढ़ो, उड़ान, आपको उड़ान भरनी है, आपके पंख हैं, आपके लिए कुछ भी कम नहीं है, आप किसी से भी। तो उनकी प्रेरणा की वजह से ही हम दोनों सिस्टर्स ने पढ़ाई में, एकेडमिक में हम बहुत अच्छी थी। साथ साथ मेरी मदर, उन्होंने ये भी हमेशा इस चीज के लिए भी प्रेरित किया कि आप अपने फ्री टाइम को वेस्ट ना करें, यूज करें कुछ भी क्रिएटिव करने में, जो भी आपको अच्छा लगता है। मेरी मदर क्ले वर्क करती थी, क्ले आर्टिस्ट हैं वो, ट्रेडिशनल पेपर मेशी वर्क करती हैं वो, तो उनको देख देख कर ही मैंने सीखा। मेरी जर्नी तो ये शायद, मैं शायद 2 ढाई साल की होंगी तब से स्टार्ट हो चुकी थी, मुझे तो याद भी नहीं है कि मैंने कब बनाया। तो उनके साथ साथ ही मैं बनाती थी, वो बनाना सिखाती नहीं थी, वो बनाने को प्रेरित करती थी। तो इस तरह से मैंने उनके साथ ही काफी कुछ सीखा। मैं आज भी कहूँ तो मैं इतना सारा काम करती हूँ, लेकिन उनका काम आज भी मुझे देखकर इतना हैरानी होती है, और मैं कहती हूँ कि वो सूरज है तो मैं एक दिया हूँ। मेरे पापा स्कूल टीचर टीचर थे, और वो भी हमेशा मोटिवेट करते थे, बहुत ही खुश होते थे मेरे काम को देखकर। और आज इतने सालों बाद भी मैं जब किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपना काम के पिक डालती हूँ तो सबसे पहला कमेंट उनका ही होता है, और फिर मुझे फोन करके वो कहते हैं कि बेटा तुमने बहुत अच्छा बनाया। तो पेरेंट्स का ये जो इनकरेजमेंट होता है, ये इसकी वजह से ही, ये जो मैं आज सब कुछ कर रही हूँ, ये नींव वहीं से ही पड़ी थी, ये सब उसी की बदौलत है। तो जैसा कि मैंने बताया कि मैं एकेडमिक में भी बहुत अच्छी थी, मैं नेशनल स्कॉलरशिप होल्डर थी, मेरिट लिस्ट में भी मैंने टॉप 30 में सिक्योर किया था, 10th स्टैंडर्ड में, 12th स्टैंडर्ड में सॉरी। तो बहुत ड्रीम्स थे, बहुत कुछ करना चाहती थी अलग, साथ में आर्ट एंड क्राफ्ट तो चल ही रहा था, लेकिन फिर समय का चक्र है जैसा होता है, कुछ सालों के लिए मेरी लाइफ बैकफुट पर चली गई, क्योंकि रोल चेंज हो गए, एक होम मेकर का रोल मिला, मदर का रोल मिला, तो प्रायोरिटीज चेंज हो गई। और मैरिज के बाद जहां मैं गई वहां कुछ, वो भी बहुत एक छोटा सा रूरल एरिया ही था, कुछ करने को था नहीं, ये 90s की बात है जब ऑनलाइन तो कुछ भी नहीं था। तो मैंने एक स्कूल ज्वाइन किया, और वहां पर उस स्कूल में, उस जॉब में मैंने ऑलमोस्ट 14 ईयर्स निकाले, साथ में मेरा होम मेकर, एज ए मदर रोल, वो सब तो चल ही रहा था। तो उस में मैं बहुत ही, मैं ब्लेस्ड फील करती थी कि मुझे बच्चों के साथ काम करने का मौका मिला, छोटे छोटे बच्चों के साथ, क्योंकि उनसे बहुत कुछ आपको सीखने को मिलता है। सबसे ज्यादा तो है पेशेंस। आज मेरे स्टूडेंट्स मेरी सबसे ज्यादा तारीफ की इस बात की करते हैं कि आप में बहुत पेशेंस है,
वो एग्जाम्पल देते हैं कि अगर 100 स्टूडेंट्स एक ही क्वेश्चन को 100 टाइम्स भी पूछे तो आप उसी तरह जवाब देते हैं। मैं कहती हूँ ये वहीं से आया है जो मैंने इतने साल बच्चों के साथ काम किया, तो बच्चों के साथ रह के बहुत कुछ सीखने को मिलता है। वो जॉब अच्छा था, मैं कर रही थी काम, लेकिन बस कुछ लगता था कि कुछ मिसिंग है, कुछ मिसिंग है, वो समझ में नहीं आ रहा था। और फिर साथ साथ बहुत कुछ और भी चल रहा था लाइफ में, तो उस सब का मेरी हेल्थ, मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ पर बहुत बुरा इम्पैक्ट पड़ रहा था, बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा था। और एक स्टेज लाइफ की ऐसी आ गई थी कि मैं ऑलमोस्ट बेड पर थी, मेरे लिए चलना फिरना बड़ा मुश्किल हो गया था। बहुत ही नेगेटिव उसमें थी मैं, डिप्रेशन में, एक टाइप से बहुत डीप डिप्रेशन में थी। और डिप्रेशन को मैं तब भी कहती थी और आज भी कहती थी कि लगता है कि दलदल की तरह है, आप उसमें फंसते जा रहे हैं, आप चाहते हैं कोई आपको हाथ खींच के निकाल ले बाहर, आप लेकिन कह नहीं पाते हैं, बस चाहते हैं कि कोई आपको बाहर निकाल ले। तो मैं भी उसी तरह उसी स्टेज में काफी साल तक रही थी सच कहूं तो, और उससे बाहर नहीं आ पा रही थी। फिर डिसाइड किया जॉब छोड़ने का, लेकिन तब तक बच्चे भी बड़े हो गए थे, अपनी अपनी लाइफ में सेट थे दोनों, अपना अपना बिजी हो गए थे, हस्बैंड भी बिजी थे अपने जॉब में। तो सब कह रहे थे कि अब जब जॉब छोड़ोगी तो फिर क्या, मेरे लिए भी बड़ा क्वेश्चन मार्क था। लेकिन फिर भी मुझे उस स्टेज से बाहर निकलना था, तो और मेरी हेल्थ भी बहुत खराब हो चुकी थी, तो फिर मैंने जॉब छोड़ने का डिसीजन लिया। एज मैंने बताया कि रूरल एरिया था, कुछ भी करने को नहीं था वहां पर, तो फिर मुझे दोबारा अपना भूला हुआ प्यार, आर्ट एंड क्राफ्ट याद आया। कुछ दिन खाली बैठी, फिर अपने कलर्स, अपने ब्रशेस, अपना कैनवास, वो सब ढूंढे और स्टार्ट किया। धीरे धीरे सोशल मीडिया पे पोस्ट करने लगी, सबको पसंद आने लगा, फ्रेंड्स पसंद करने लगी, फिर छोटे छोटे ट्यूटोरियल्स बनाकर डालने लगी, लोग और पसंद करने लगे, तो इससे मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़ा, फिर और करने लगी, और बस इस तरह धीरे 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 मेरा काम चलता गया। ये था बात 2016 की। लेकिन आसान नहीं था अपनी ऑनलाइन क्लासेस में इसको स्टार्ट करना, क्योंकि उस टाइम लोगों को कन्विंस करना बहुत मुश्किल था कि ऑनलाइन कैसे सीखा जा सकता है, और वो भी आर्ट एंड क्राफ्ट, आर्ट एंड क्राफ्ट कैसे ऑनलाइन सीखे, तो समझाना बड़ा मुश्किल था। लेकिन कहते हैं ना कि जब आप चलना शुरू करो तो रास्ते अपने आप ही खुल जाते हैं। तो बस जब लोगों ने मेरा काम देखा, उसको समझा, उसको उन्होंने जाना, तो उनको पसंद आने लगा, तो इस तरह से धीरे धीरे काम चलता गया। चल रहा था, बहुत अच्छा तो नहीं, लेकिन चल रहा था, मैं खुश थी, सबसे बड़ी बात मैं खुश थी। मैं वो उस एक जो बहुत बुरे स्टेज में थी, फिजिकल और मेंटल उसमें, उससे बाहर निकल चुकी थी। और फिर आया कोरोना का टाइम, और वो था बूम ऑनलाइन क्लासेस के लिए, सब कुछ जहां पर चेंज हो गया, जिसमें अब समझाना नहीं पड़ता था कि आप कैसे करेंगे, लोग आगे से होकर आते थे, लेकिन कंपटीशन भी बढ़ गया था। हाँ, लेकिन जो मेरा यूनिक आर्ट क्राफ्ट स्टाइल था, उसकी वजह से मेरी हमेशा से एक अलग सी पहचान बनी रही। और आज मैं उस स्टेज में हूं जहां मैंने अभी रिसेंटली अपना ऐप भी लॉन्च किया है, मोनार्टी। आज मेरे साथ 5,000+ स्टूडेंट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड जुड़ चुके हैं, और जो मैंने कमाया है वो है लोगों का बहुत सारा प्यार। मैं उनको स्टूडेंट्स नहीं, अपने फ्रेंड्स कहती हूँ, अपनी फैमिली कहती हूँ, और भगवान की दया से मुझे सब सब स्टूडेंट्स के नेम से उनकी उनसे इतना अटैचमेंट हो जाता है, उनसे डिस्कशन होता रहता है, और बहुत ही अच्छा लगता है। वो भी सजेस्ट करते हैं मुझे, फीडबैक देते हैं, तो एक फ्रेंडशिप की तरह उनसे जो नाता जुड़ जाता है ना, तो कभी भी ऐसा नहीं लगा कि एक जस्ट एक बस प्रोफेशनल बोर्ड में है। नहीं, मैं ऐसे काम नहीं करती, मैं एक बिल्कुल फैमिली की तरह उनके साथ जुड़ के रहती हूँ, एक फ्रेंड्स की तरह जुड़ के रहती हूँ। तो यही मेरे जो सबसे बड़ी कह सकते हैं कि मेरी क्लासेस की खासियत है। मैंने कभी भी उसको प्रोफेशनल वे पे इस तरह से नहीं लिया कि जस्ट मुझे ये अर्निंग के लिए करना है। अर्न करना, मैं उसमें देखती हूँ कि मुझे लोगों को कितना प्यार मिल रहा है और कितनी ब्लेसिंग्स मिल रही है। इसके साथ साथ मैं जो आर्ट एंड क्राफ्ट प्रोजेक्ट में करवाती हूँ, मोस्टली मैं क्ले आर्ट करती हूँ। क्ले आर्ट में भी मैं स्कल्पचर, म्यूरल और फाउंटेन मेकिंग, डॉल्स मेकिंग,
आर्टिफिशियल बॉन्साई एंड फ्लावर्स और बहुत कुछ, मिनिएचर्स, मिनिएचर स्वीप का भी मुझे बहुत शौक है। हर तरह के उसमें प्रोजेक्ट्स है मेरे, मैं किसी एक चीज में बंधी हुई नहीं हूँ, मुझे बस नया नया काम करना अच्छा लगता है। जहां मुझे मिनिएचर्स बनाना अच्छा लगता है, वहां मुझे बिग साइज के स्कल्पचर बनाना भी अच्छा लगता है। मिनिएचर्स में देखे तो ये मैं आजकल इन्हीं पर वर्क कर रही हूँ, ये देखिए छोटे छोटे से बनानास है, एप्पल्स है, तो इस टाइप की मिनिएचर भी करती हूँ और 3-3, 4-4 फीट के स्कल्पचर भी बनाती हूँ। सब तरह का मैं काम करती हूँ। और इन सब के अलावा, ये तो मेरी जो क्लासेस रहती हैं उनके लिए है, इसके अलावा मैं एक यूनिक आर्ट और करती हूँ। स्पीड पेंटिंग की तो बहुत सारे आर्टिस्ट हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड। स्पीड पेंटिंग जिसमें पेंटिंग 3 to 4 मिनट्स में बनाई जाती है, इसी में ही थोड़ा सा अलग करते हुए मैंने स्पीड पेंटिंग को थ्रेड से बनाती हूँ मैं, जिसमें ब्रश की बजाय एक थ्रेड और कलर्स का यूज करती हूँ और उससे विद इन 3 to 4 मिनट्स एक पेंटिंग बनाती हूँ। ज्यादातर भगवान की ही बनाती हूँ मैं, और ये स्पीड पेंटिंग भी मैं अराउंड 8 ईयर्स से कर रही हूँ। और इसके लिए ये मैं कई स्टेज परफॉर्मेंस भी दे चुकी हूँ, और लास्ट ईयर मैंने इंडियाज गॉट टैलेंट के ऑडिशन में भी पार्टिसिपेट किया था। फर्स्ट 2 राउंड्स, इनिशियल 2 राउंड्स मैंने क्लियर कर लिए थे, बहुत आगे तक तो नहीं गई लेकिन फिर भी बहुत कुछ सीखने को मिला। और इसी पेंटिंग्स के, इसी आर्ट के लिए और मेरे दूसरे काम के लिए मैं बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में, मैगजीन्स में फीचर हो चुकी हूँ। राजस्थान पत्रिका के लाइव जो शोज होते हैं उनमें भी मैं आ चुकी हूँ जी। यस डियर, यो जी आपका जर्नी बहुत बहुत इंस्पिरेशनल है। थैंक यू। यस डियर, वेरी इंस्पिरेशनल। और आप बातें भी बहुत प्यार से करते हैं। यू नो व्हेन यू स्पीक, यू नो देयर्स लॉट्स ऑफ लव व्हेन यू स्पीक, लॉट्स ऑफ अपनापन हो जाता है आपके साथ कनेक्ट करते हुए। आपने कहा कि आपके स्टूडेंट्स भी कनेक्टेड है, क्योंकि आपका पर्सनैलिटी ऐसा है दैट यू गेट कनेक्टेड वेरी वेल टू पीपल, यू जेल वेरी वेल। सो वो हुनर भी आपको भगवान ने दे दिया कनेक्ट होने का। दैट्स रियली नाइस। थैंक यू सो मच, बहुत कम थैंक लोग ऐसे जल्दी कनेक्ट हो जाते हैं, या एक उनका कम्युनिकेशन स्किल्स उतना, इट विल नॉट बी दैट वेल दैट इज विद यू। यू नो इट्स रियली वेरी नाइस टू बी कनेक्टेड विद यू फ्रॉम हार्ट। दैट्स अ गिफ्ट, सभी के पास नहीं होता वो, जी। मैं यू नो कम्युनिकेशन दैट स्किल तो गिफ्ट। नहीं बोलूंगी इसको, कम्युनिकेशन स्किल सच्ची में मेरा बहुत अच्छा नहीं है। मैं ये कहती हूँ कि बस जो कुछ है वो दिल से है, बोल रही हूँ तो दिल से, जो काम कर रही हूँ वो दिल से जी। That's wonderful, ma'am. That's wonderful. Dear ma'am, अभी हम आपका काम और देखना चाहेंगे, लोग आपका काम देखना चाहेंगे, थ्रेड पेंटिंग के बारे में, डिफरेंट आर्ट्स एंड ऑल ऑफ दैट। तो वी आर ईगर, उत्सुक है देखने के लिए, तो बता दीजिए हमें। यस डी, ओवर टू यू। जी बिल्कुल एंड्रिया, मैं थोड़ा से अपने काम के पिक्स आपके साथ शेयर करना चाहूंगी, देखिएगा। जी, सो फ्रेंड्स विल गेट टू नो मोर अबाउट हाउ मैम हैज यू नो डिजाइंड एवरीथिंग सो वेल। सो लेट्स गेट टू नो मोर अबाउट द प्रेजेंटेशंस दैट शी हैज फॉर अस। ये स्पीड पेंटिंग, जो स्पीड थ्रेड पेंटिंग आर्ट है वो ये है। इसमें देखिए मैं एक कृष्णा बना रही हूं, ये जो मैं इंडियाज गॉट टैलेंट का ऑडिशन देने गई थी, देन फाउंटेन, ये बुद्धा म्यूरल है, ये काफी बिग साइज के म्यूरल हैं, हॉर्स हेड स्कल्पचर, स्कल्पचर पेंटिंग, ये रैपंजल कैसल टावर, देन ये सीमेंट स्कल्पचर है, ये अराउंड 3 फीट के करीब का है, 3 फीट से ज्यादा है, मोर देन 3 फीट। ये मिनिएचर फूड, इनसे मैंने एक क्लॉक बनाई है, ये फाउंटेन है एक,
रियली ब्यूटीफुल. थैंक यू। यस यार एक्सेलेंट. बिल्कुल, लकी बैम्बू है, क्ले से बना हुआ है बिल्कुल। जी तो यस ऐसे एक दो नहीं, कम से कम हजारों प्रोजेक्ट है जो मैं इतने सालों में बना चुकी हूँ। ये कुछ थोड़े से मैंने आपको दिखाए, शेयर किए। और इसमें जो आप स्पीड पेंटिंग देख रही हैं, उनको ऑलमोस्ट बहुत सारे वीडियोस को 16 to 20 मिलियन व्यूज मिले हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, इंस्टा एंड फेसबुक पर। जी एक्सेलेंट मैम, दैट्स रियली वेरी नाइस. फिर आप इसमें मटेरियल कौन सा यूज करते हैं मैम? इसमें मैं, जैसे कि मैंने बताया आपको कि मैं एक रूरल एरिया में रहती हूँ, और जहां पर कुछ भी नहीं मिलता है, आर्ट एंड क्राफ्ट तो दूर की बात है, नॉर्मल ग्रोसरीज भी मुश्किल से मिलती हैं। तो ऐसी जगह में रहकर आर्ट सप्लाईज को ढूंढना पाना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए मैं वो ही सब कुछ यूज करती हूँ जो बहुत ही इजिली मिल जाए। और ये सब आइटम जो आप देख रहे हैं, मोस्टली आइटम होममेड क्ले से बने हुए हैं। मोस्टली आइटम जो है, मोस्टली वर्क जो है, वो क्ले वर्क है। चाहे वो आप म्यूरल देख रहे हैं, स्कल्पचर देख रहे हैं, इसमें आपने बैम्बूज देखे, और मिनिएचर फूड वगैरह देख रहे हैं, सब कुछ होममेड क्ले से बने हुए हैं। मैं मटेरियल वो ही यूज करती हूँ जो इजिली मिल जाए कहीं भी, और बहुत ही लो कॉस्ट हो, पॉकेट फ्रेंडली हो, ताकि सभी लोग ज्वाइन कर सके। मेरे स्टूडेंट्स में कई, मेरी तरह ही बहुत सारे रूरल एरिया से भी हैं। तो जब वो कहती हैं कि नहीं, हम एक छोटे से गांव से हैं, हमारे यहाँ कुछ नहीं मिलेगा, तो मैं कहती हूँ फिक्र मत कीजिए, मैं भी एक बहुत छोटी सी जगह में हूँ। जब मैं अरेंज कर सकती हूँ, मैं कर सकती हूँ, तो आप भी इजली कर सकते हैं। किसी भी चीज को अपने काम में, अपने उसमें बाधा नहीं बनने दीजिए। जी यस डियर, दैट्स रियली नाइस मैम, वेरी वेरी इंप्रेसिव मैम. वो जो आपने हॉर्स बनाया है वो तो लकड़ी के, यू नो, इट लुक्स लाइक इट इज मेड फ्रॉम वुड, लकड़ी से बना जी हुआ है जैसा दिख रही है वो. तो वो भी जी क्या क्ले से बना हुआ है मैम? हाँ, वो भी बिल्कुल क्ले से बना हुआ है, और कोई भी स्पेशल टूल मैं यूज नहीं करती, कोई मोल्ड यूज नहीं करती, पूरी तरह से हैंडक्राफ्टेड है। दैट्स और उसके साथ साथ उसके नीचे जो टेबल आप देख रहे हैं, वो पूरी पिक नहीं आई, वो टेबल भी इवन हैंडमेड है। जी That's really, really beautiful. You know, you're gifted by, I mean, you're highly gifted by the Almighty. बस मैं वही वही कह सकती हूँ. सो मच, ये थैंक हुनर यू। आपके पास है, आप खुद अपने पास ये हुनर नहीं रख रहे, आप शेयर कर रहे हैं सभी के साथ, वो बड़ी बात है. यू आर जी ट्रेनिंग दी अदर जी पीपल एज वेल, नो, दैट्स जी वंडरफुल. क्योंकि आर्ट एंड क्राफ्ट का जो मैं इसके माध्यम से खुद एक बहुत बुरी स्टेज से निकलकर आज एक बहुत ही अच्छे उसमें आ पाई, जहां मैं खुश हूँ, इनर पीस फील करती हूँ। मैं दूसरों, कहते हैं ना कि एरोप्लेन में कहा जाता है पहले खुद ऑक्सीजन मास्क लगाइए, तो वो वाली स्थिति है कि हम महिलाओं को पहले खुद पर ध्यान देना है, खुद को खुश रखना है, तब हम अपने दूसरे रोल अच्छे से कर पाएंगे। तो मैं खुद उस सिचुएशन में आ पाई हूँ आज, कि अपने आप पर ध्यान दे रही हूँ, अपने काम पर ध्यान दे रही हूँ, अपनी फैमिली को अच्छे से देख पा रही हूँ। तो इसी चीज के लिए मैं दूसरी महिलाओं को भी प्रेरित करती हूँ, कहती हूँ कि अपने दूसरे रोल में, एज ए मदर, एज ए होम मेकर, खुद को मत भूल जाइए, खुद के लिए टाइम निकालिए। जो भी आपका पैशन है, जो भी आपका, आपको अच्छा लगता है करना, उसके लिए टाइम निकालिए, उसको कीजिए, उससे आपको खुशी मिलेगी, आपका कॉन्फिडेंस खोया हुआ वापस आएगा। हाँ, घर बच्चे सब बिल्कुल आपकी प्रायोरिटीज हैं, वो तो करना ही है, उसमें कहीं भी आप कंप्रोमाइज नहीं करना, लेकिन आपको अपने लिए भी कंप्रोमाइज नहीं करना, उस सब में खुद को नहीं भूल जाइए, अपना भी, अपने पर भी ध्यान दीजिए, अपनी भी पहचान बनाइए। तो मेरा मंत्रा तो यही है बिल्कुल, कि पहले जी खुद मास्क लगाइए, ऑक्सीजन मास्क, फिर दूसरों पर ध्यान दीजिए। भगवान दैट्स रियली ने नाइस. आपको भी एक ही जिंदगी दी है, आपको भी एक ही मौका दिया है, उसको जीना है अच्छे से, खुश यस होकर और खुशी ही बांटनी। जी, खुश रहो और दूसरों को भी खुश करो और बांटो खुशियां. मैम अभी आप हमारे साथ खुशियां इतना बांटे हैं, यू हैव शेयर्ड दैट सो ब्यूटीफुली. आपकी बातें भी बहुत अच्छी, आप एक मोटिवेशनल स्पीकर भी हो शायद, आई थिंक, राइट? यू आर अ वंडरफुल मोटिवेशनल स्पीकर, यू आर एन आर्टिस्ट एंड अबव ऑल अ ग्रेट ह्यूमन बीइंग. डियर मैम, अभी कितना वक्त लगता है ये बनाने में? क्या एक पूरा दिन हो जाता है या हाउ?
ऐसा कोई फिक्स टाइम नहीं है। कोई प्रोजेक्ट ऐसे होते हैं कि आपको 1 घंटे में भी बना सकते हैं, कुछ को बनाने में महीनों महीनों लग जाते हैं। जैसे मैंने आपके साथ एक श्रीनाथ जी का म्यूरल अभी मैंने आपको दिखाया था, वो 2x3 फीट में है श्रीनाथ जी, वो उनको पूरा करने में मुझे शायद 2 साल लग गए पूरा। ऐसा नहीं कि मैं 2 साल तक लगातार काम करती रही, लेकिन जो आर्ट एंड क्राफ्ट है वो मूड पर ज्यादा डिपेंड करता है। आपको अच्छा लगेगा तो आप करोगे। मेरी टेबल पर बहुत सारी चीजें रहती हैं, कोई भी काम मैं एक साथ एक बार में नहीं करती हूँ। अभी ये मन कर रहा है ये करूंगी, फिर दूसरे का मन करेगा दूसरा करूंगी, क्योंकि ये एक बिजनेस की तरह नहीं है। जी, तो इसलिए कोई भी फिक्स टाइम नहीं है इसके लिए कि मैं सर्टेन इतने टाइम में ही पूरा करूंगी। जी, जी तो 1 घंटे में भी हो सकता है, और सही। शायद हो सकता है मुझे 1 महीना भी लग जाए। जी मैम, जी आपका मिनिएचर प्रोडक्ट्स थोड़ा बताइए। हम मैं खुद पर्सनली आई लव द स्मॉल आइटम्स, आई रियली लव देम। तो इफ यू कैन शो अस एंड टेल अस कितना वक्त लगता है वो बनाने में, या आपका कौन सा कोर्स है उसको कनेक्टेड नेचर आइटम्स बनाने का, कि बहुत सारे लोग मेरे तरह भी हो सकते हैं जो छोटे छोटे चीजों में बहुत खुशियां पाएंगे। तो हाँ आई जी, लव दैट, सो इफ यू कैन शेयर अबाउट इट हियर। बिल्कुल बिल्कुल। मिनिएचर वर्क के लिए मैं कहती हूँ कि वो बड़े प्रोजेक्ट से बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। आप जैसे जहाँ हॉर्स हेड देख रहे हैं ना, तो वो तो मुश्किल है ही, लेकिन जब मिनिएचर को आप उसके साथ में रखेंगे तो मिनिएचर काम करना और ज्यादा मुश्किल है। आज से 2-3 साल पहले तक मैं मिनिएचर कहीं भी देखती थी ना, मैं सोचती थी मैं तो ये कर ही नहीं सकती, मैं तो ये कर ही नहीं सकती, इतना बारीक काम कैसे। लेकिन एक बार जब करना शुरू किया तो बस ये इतना एडिक्टिव है, इसमें इतना ज्यादा एडिक्शन हो जाता है कि फिर आप रोक ही नहीं सकते खुद को। अभी देखिए मेरे पास बहुत कुछ मिनिएचर मेरी टेबल पर है, क्योंकि पिछले लास्ट 2 मंथ से मैं मिनिएचर्स पर ही काम कर रही हूँ। मैं आपको छोटा छोटा दिखाती हूँ, ये देखिए ये कैबेज बनी हुई है, पूरा एक वेजिटेबल कार्ट है एक्चुअली। ये कार्ट पॉप्सिकल से बना हुआ है और इस पर मैं पूरी इस तरह से 2 कार्ड्स बनाए हैं, वेजिटेबल्स बना रही हूँ। ये बनानास, कल ही मैंने एक रील भी पोस्ट की है जिनमें पहले ये बनानास स्मॉल वाले दिखाए हैं, फिर रियल बनानास दिखाए हैं। कॉलीफ्लावर्स, क्योंकि मैं बहुत रियलिस्टिक लुक देने के लिए बहुत ज्यादा डिटेलिंग होती है इसमें, कलर परफेक्ट होना चाहिए। ये कोई भी स्पेशल टूल या इसमें मोल्ड यूज नहीं किया हुआ, पूरी तरह से हैंडमेड है और हैंडमेड क्ले से है। ये देखिए एप्पल्स और पीस, देखिए ये पीस ओपन वाले भी हैं, इनमें आपको दाने भी दिखाई देंगे छोटे छोटे। और रिसेंटली मैंने इन सब, ये देखिए जो इंडियन फूड आइटम्स हैं, इनसे एक क्लॉक भी बनाई थी। इसमें सभी तरह के फूड आइटम्स हैं, साउथ इंडियन फूड आइटम्स, गुजरात के खांडवी एंड खमन, देन पानीपुरी, केरला अपम, बहुत कुछ है और बहुत डिटेलिंग से बनाया है। जब मैंने इनकी बिना इस क्लॉक में फिट किए पिक्स शेयर की थी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, तो मेरे पास बहुत सारी इंक्वायरीज आई थी कुकिंग क्लास के रिगार्डिंग, कि आप कुकिंग सिखाते हैं। मैं कर और मुझे एक्सप्लेन करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था कि ये रियल नहीं है, ये क्ले आर्ट है, ये क्ले से बने हुए हैं। इसमें जैसे आप पानी पूरी देख रहे हैं या दही पूरी बनाई है, तो उसमें छोटे छोटे ऑनियन के पीसेस भी हैं, वो कितने छोटे हैं आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह के बहुत सारे मिनिएचर्स पर मैंने काम किया है और मुझे सबसे ज्यादा मजा आता है सच्ची कहूं तो इसको बनाने में। जहां मैं इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स बनाती हूँ, वहां इनको बनाने में भी बहुत खुशी मिलती है, छोटी छोटी चीजें और छोटी छोटी खुशियां। जी एक्सेलेंट एक्सेलेंट मैम, द क्लॉक इज रियली ऑसम, वेरी यूनिक। द क्लॉक इज, यू नो, फर्स्ट सो टाइम आई मच। एम सीइंग दिस टाइप ऑफ यू नो क्रिएटिविटी विद रिगार्ड टू द क्लॉक। दैट्स वंडरफुल, वेरी नाइस। थैंक यू। डियर मैम, अब ये जो छोटे छोटे मिनिएचर आइटम्स है ये भी क्ले से बनती है? जी हाँ, बिल्कुल क्ले से हैं और होममेड क्ले से हैं। ये होममेड पे क्या होता है मैम? होममेड क्ले बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप की क्ले होती है, रेडीमेड क्ले भी मिलती है, रेडीमेड क्ले में भी बहुत डिफरेंट टाइप की क्ले होती है, होममेड में भी बहुत अलग अलग तरह की टाइप्स की क्ले होती है। जैसे पेपर मेशी क्ले है, पेपर मेशी में 2 टाइप्स की क्ले हो जाती है, एक ट्रेडिशनल पेपर मेशी क्ले जो काफी अराउंड 200-300 ईयर से लेडीज उससे बनाती आ रही है, इसी तरह एक लामासा क्ले होती है जो ऑल ओवर वर्ल्ड बनाई जाती है वो। तो
तो ये सब जो है मोस्टली ये लामासा या कोल्ड पोर्सलिन से बने हुए हैं, यस और ये सब रेडीमेड क्ले से भी बनाए जा सकते हैं, लेकिन जब आप होममेड क्ले से बनाएंगे तो बहुत पॉकेट फ्रेंडली बनते हैं, कॉस्ट बिल्कुल ना के बराबर होती है, और आइटम्स भी ऐसे, उसका रॉ मटेरियल भी ऐसा होता है कि इजिली सब जगह मिल जाता है, तो अगर यही चीज आप रेडीमेड क्ले से बनाएं तो बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव पड़ती है जी। और इसमें भी कोई भी मोल्ड वगैरह कोई स्पेशल टूल नहीं, पूरी तरह से हैंडक्राफ्टेड, सब चीजें हैंडक्राफ्टेड है जी, That's really wonderful, और wonderful. बिगनर्स फ्रेंडली है, कोई भी बना सकते हैं, एंड्रिया आप भी चाहें तो आप भी बना सकते हैं Yes, dear. Yes, dear. I really impressed. I'm really impressed with all those small things. तो मुझे भी सीखना है, मुझे भी करना है. बहुत बिल्कुल I have that interest. मैम, क्या आप ये छोटे छोटे से कार्टून या छोटे छोटे से एनिमल्स भी बनाते हैं मैम? जी वो हाँ मुझे बिल्कुल जैसे बचपन से है वो छोटे एनिमल्स. हाँ, मेरे डेमो सेशंस, फ्री सेशंस होते हैं एवरी थर्सडे, मेरा फेसबुक पेज है मोनार्टी, उस पर मैं लेती हूँ, और अभी तक अराउंड 200-250 सेशंस ऐसे ले चुकी हूँ, और उसमें मैं हमेशा ऐसी छोटी छोटी सी फिगरीन्स वगैरह, इस टाइप की क्यूट फिगरीन्स, ये ही करवाती हूँ, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है इनको बनाना। अभी देखिए कल ही एक मेरा एक सेशन है, उसमें हमारा ये क्यूट सा टेबल टॉप बनने जा रहा है फ्रॉक का, तो ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे आइटम्स होते हैं जो मैं एवरी थर्सडे कराती हूँ, और ये सेशंस ओपन फॉर ऑल होते हैं, ये भी क्ले से बने होते हैं, ये देखिए, तो ये सब छोटे छोटा छोटी छोटी चीजें हैं। अभी होली के टाइम में मैंने एक होली प्लेटर करवाया था, इसमें छोटे से बाउल्स में गुलाल था, ये एक्चुअली स्टिक नहीं किया हुआ इसलिए अभी गिरेगा, एक पिचकारी थी और दो गुजिया थी प्लेट में, तो एक पूरी होली प्लेटर एज ए फ्रिज मैग्नेट ये बनाई थी, तो इस टाइप की फिगरिंग्स तो देखना चाहें तो मेरे फेसबुक पेज पर देखिएगा, आपको बहुत सारी मिलेगी, 200-300 मिलेगी, और मुझे बहुत प्यारी लगती है, ऐसे लगता है बचपन लौट आया इनको बनाते हुए Really, really, really awesome. I'm really amazed. Amazed, really. I'm really happy to see all those small things, क्योंकि उसमें बचपन की याद आ जाती है हमको. अगर बिल्कुल इस उम्र में भी हमको वो इंटरेस्ट है कि भाई हम अपने हाथ में रखे उसको, देखे, यू नो, एंड कीप इट विद अस, दैट्स रियली वेरी नाइस. आई एम सो हैप्पी दैट यू शेयर ऑल ऑफ दिस अंदर के लव. बच्चे को हमेशा जिंदा रखना चाहिए, जी और यही छोटी छोटी खुशियां हैं, जी खुशियां किसी ज्वेलरी, कपड़े, बैग्स, इन सब में नहीं है, मेरे लिए खुशियों का मतलब यही है, मैं इनको देखकर खुश होती हूँ। जी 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 मी टू मैम, मी टू. डियर मैम, अभी क्या आप ऑर्डर्स आप बस सिखाते हैं या ऑर्डर्स भी लेते हैं आप? मैं मोस्टली मैं क्लासेस ही लेती हूँ, क्योंकि इतने साल टीचिंग में रही हूँ तो मैं बॉन्ड टीचर ही हूँ शायद, मुझे उसी में ही ज्यादा इंटरेस्ट है। ऑर्डर्स वगैरह ओकेजनली लेती हूँ, ज्यादा नहीं, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि मैं रूरल एरिया में रहती हूँ तो यहाँ कोई कुरियर सर्विस भी नहीं है, तो बहुत ज्यादा परेशानी आती है डिस्पैच करने में, और जहाँ एक आध जो है वहां से डिस्पैच करने में मतलब बहुत ज्यादा टाइम टेकिंग है, इतनी रिलायबल नहीं है, और मुझे भी ये सब, इसलिए मैं ऑर्डर्स की बजाय मैं टीचिंग ही ज्यादा प्रेफर करती हूँ यस डियर, जी। लेकिन अगर लोग आपका काम जो देखते हैं ना, उनको बहुत जरूर पसंद आएगा एंड दे वुड लव टू ऑर्डर इट फ्रॉम यू. बिल्कुल, बहुत सारी मेरे पास क्वेरीज आती हैं, बहुत सारी क्वेरीज आती हैं, लेकिन मैं उनको सीधा बताती हूँ कि मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ से सबसे बड़ा मेरे लिए बनाना शायद उतना मुश्किल नहीं है जितना डिस्पैच करना, वो एक ज्यादा बड़ा प्रोजेक्ट हो जाता है, तो इसलिए मैं रिफ्यूज कर देती हूँ, और फिर मुझे लगता है कि क्लासेस के थ्रू मुझे नया नया बनाने का मौका मिलेगा, ऑर्डर में आपके सामने जो है वो ही आपको ऑर्डर मिलेगा, वो ही आपको बनाना है, तो क्रिएटिविटी एक जगह पर स्टॉप हो जाएगी, आप एक ही चीज को रिप्रोड्यूस करते जा रहे हैं, उसको बनाते जा रहे हैं, रिक्रिएट कर रहे हैं, लेकिन क्लासेस के थ्रू मैं नया नया बना रही हूँ, नया नया सबके साथ शेयर कर रही हूँ, तो जी इसलिए मुझे उसमें ज्यादा इंटरेस्ट आता है यस आई गेट दैट मैम. जी। अगर आपको ऑर्डर दिए कोई और कहे कि आप रेडी रखिए, हम खुद वहां पर आके ले जाएंगे, उतना इंटरेस्ट दिखाकर हम खुद आपके घर तक आके हम खुद ले लेंगे, तो क्या आप इसके लिए क्या कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल,
कभी मुझे कोई भी बहुत इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट लगता है तो मैं बिल्कुल करती हूँ। जैसे यहाँ पर मैंने एक पीकॉक फाउंटेन का मैंने शुरू में आपके साथ पिक शेयर की थी, तो वो मुझे किसी ने भेजा था, उन्होंने के रेफरेंस पिक भेजी थी कि मुझे ऐसा चाहिए। तो मुझे वो डिजाइन देखते ही इतना सुंदर लगा था, मैंने कहा हाँ मैं जरूर इसको बनाऊंगी। हालांकि डिस्पैच करना बहुत ज्यादा प्रॉब्लम, मतलब मेरे लिए प्रॉब्लम रहा, लेकिन मैंने उसको बनाया। उनको वो यूएसए ले जाना है, वो बोले कि मैं अपने आप कर लूंगी पिकअप का इंतजाम सारा, लेकिन आप प्लीज बनाइए। तो मैंने उनसे टाइम भी लिया कि मैं बहुत धीरे धीरे आराम से काम करती हूँ, मतलब मुझे ऐसे बहुत ज्यादा इतना काम नहीं करना, मैं आराम आराम से करती हूँ जब तक परफेक्शन ना आ जाए। तो मैंने 2 मंथ्स लिए, 2 मंथ्स में मैंने बनाया, उनके साथ पिक शेयर की, वो भी बहुत खुश हुए। तो इस तरह से ऑर्डर वर्क मैं करती हूँ। मेरे कुछ जो म्यूरल हैं, बुद्धा म्यूरल वगैरह, वो बेल्जियम और अदर यूरोप कंट्रीज में भी गए हैं। कुछ डॉल्स और स्कल्पचर है वो कनाडा गए हैं। तो ओकेजनली मैं बनाती हूँ और करती हूँ, लेकिन बस मैं वहां पर उनसे यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि कोई टाइम लिमिटेशन कुछ नहीं डालिए। मैं करूंगी, अपना बेस्ट बनाऊंगी, बेस्ट आपके साथ शेयर करूंगी। आपको पसंद नहीं आया आप रिफ्यूज भी कर सकते हैं, लेकिन बस टाइम दीजिए। और मैं बहुत ब्लेस फील करती हूँ कि इतना लोग मेरे काम पर, मुझ पर इतना फेथ रखते हैं और इतनी फ्रीडम देते हैं कि मैं कर पाती हूँ उसको। जी, दैट्स रियली नाइस मैम। अभी जो कोर्स आपका है मैम, वो कितने, 1 घंटे का है या हाफ एन आवर का है? मेरे कोर्स डिपेंड करते हैं प्रोजेक्ट्स के ऊपर। यूजली जैसे आप मिनिएचर भी देख रहे हैं, ये जो छोटी छोटी फिगरिंग्स होती हैं डेमो सेशंस में मैं करवाती हूँ, ये तो 1 आवर के होते हैं। लेकिन जो पेड प्रोजेक्ट्स होते हैं वो थोड़ी से डिटेलिंग वाले होते हैं, तो टाइम टेकिंग होते हैं। जैसे अभी मैंने ये फूड मिनिएचर का दिखाया था, तो ये ऑलमोस्ट मेरा 10 to 11 आवर का कोर्स था। 10 डेज मैंने 1 1 आवर के सेशन लिए थे। स्टूडेंट्स को भी मैं कहती हूँ कि बस आपको जल्दी नहीं करनी, आपको पेशेंस रखकर आराम से बनाना है। तो डिपेंड करता है सारा कि प्रोजेक्ट कितना बड़ा है, कितनी उसमें डिटेलिंग है। कोई प्रोजेक्ट 2 दिन का भी हो सकता है छोटा, कोई प्रोजेक्ट में आपको 10 डेज भी लग सकते हैं, किसी में 15 डेज तक। आप बड़े साइज का म्यूरल या स्कल्पचर बना रहे हैं तो उसमें 15 to 20 डेज भी लग सकते हैं आराम से। बस मैं यही कहती हूँ कि टाइम लेकर आराम से बनाइएगा, पहले देखिए समझिए फिर बनाइए। कुछ भी डाउट या क्यूरी हो तो मुझे कोई भी स्टूडेंट कभी भी कॉल कर सकता है। उनसे मैंने कहा है कि कभी भी आप मुझे किसी भी स्टेज पर प्रॉब्लम आ रही है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं और व्हाट्सएप कर सकते हैं। और मैं कहती हूँ कि सिर्फ उनको जो मेरे ट्यूटोरियल्स है, मेरा कोर्स है, उसी का ही लाइफ टाइम एक्सेस नहीं रहता। मैं कहती हूँ मेरे गाइडेंस का भी लाइफ टाइम एक्सेस जी। मैम, अगर कोई आपको एग्जीबिशन रखेंगे आपके प्रोडक्ट्स का, जो भी आप बना रहे हैं, तो इसका एग्जीबिशन दूसरे स्टेट्स में रखेंगे, क्या इसके लिए आप तैयार हो मैम? ये थोड़ा सा मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। एक्चुअली कुछ फैमिली प्रॉब्लम्स हैं मेरे साथ। मेरे मदर इन लॉ रहती हैं, 85 ईयर्स ओल्ड हैं, एल्जाइमर्स है उनको, तो उनकी देखभाल की जिम्मेदारी भी मेरे ऊपर है। तो मैं घर से बाहर ही शायद बहुत कम निकलती हूँ, उनको मैं छोड़ नहीं सकती। तो इसलिए ऐसे ऑफर्स आते हैं, वर्कशॉप के ऑफर्स भी आते हैं दूसरी स्टेट से, लेकिन मैं इसी वजह से नहीं कर पाती हूँ। मैं इसलिए सब कुछ जो अपना काम भी कर रही हूँ तो मैं ऑनलाइन मोड में ही कर रही हूँ। यहाँ भी रहते हुए मैं कोई भी रेगुलर क्लास या ऑफलाइन क्लासेस नहीं ले पाती, क्योंकि वो भी आपकी प्रायोरिटीज हैं, वो भी आपका एक रोल है, उसको भी करना ही है। जी, थैंक यू वेरी वेरी मच मैम। आई रियली आई एम इम्प्रेस्ड विद ऑल द वर्क दैट यू आर डूइंग, वेरी वेरी इम्प्रेसिव। एंड इट्स ऑल ऑनलाइन, है ना? क्योंकि आप एक रिमोट एरिया में रह रहे हैं, तो आप ऑनलाइन ही जी पसंद बिल्कुल, करेंगे कि जो, यस जी, जी बोलिए। जी मेरा सारा काम ऑनलाइन ही है। और मैं सबको भी यही कहती हूँ कि इस चीज को अपने काम में, अपने ड्रीम में बाधा मत बनने दीजिए कि आप एक छोटी सी जगह में रह रहे हैं, या आपके ऊपर बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, या फाइनेंशियली थोड़ा सा आप तकलीफ महसूस कर रहे हैं। कोई भी चीज आपके काम में बाधा नहीं बन सकती है। मैंने जब ये सब स्टार्ट किया था तो फाइनेंशियली मैं कहूँ कि मेरे पास बहुत कुछ ज्यादा नहीं था, फैमिली से मैं हेल्प नहीं लेना चाहती थी, क्योंकि आप कुछ भी अपना काम शुरू कर रहे हैं, मैं कह रही हूँ उसको आपको अपना इंडिपेंडेंट ही करना है, उसके लिए फैमिली के ऊपर नहीं रहना आपको फाइनेंशियली, क्योंकि एक स्टेज के बाद शायद वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो यही मैं कहती हूँ कि आपको किसी भी चीज को, किसी भी अपने काम में, अपने लक्ष्य में, और एक बाधा की तरह नहीं आने देना चाहिए।
मैं एक छोटी सी जगह में रहते हुए जहां मेरे पास कोई फैसिलिटी नहीं थी और कोई ये मेरे पास प्रॉपर ट्रेनिंग भी नहीं है इसकी। अगर आप कहें कि आर्ट में मेरे पास कोई डिग्री है, जी नहीं, बिल्कुल नहीं है। मैं ये तो मेरे शायद ब्लड में थी, मैं करती आ रही हूँ बचपन से, वो ही है। तो इसी तरह कोई भी कर सकता है ये। और मेरे कुछ स्टूडेंट्स ने किया भी है, उन्होंने भी आगे अपनी क्लासेस स्टार्ट की हैं और आज बहुत उनका भी नाम है अब उस फील्ड में, वो भी बहुत काम कर रही हैं और मुझे सच में बहुत खुशी होती है। वो कहती हैं आपसे ही हमने सीखा है, आपसे ही हमने स्टार्ट किया है। जी, आपके जो मम्मी जी हैं शायद बहुत खुश होंगी ना आपके साथ, क्योंकि जी आप हाँ ये हुनर आपने सीख लिया उनसे। बिल्कुल, वो देख के हैरान होती है, वो कहती है कहाँ से इतना सारा तुझे आ गया। मैं कहती हूँ मम्मी आपसे ही सीखा है। वो ट्रेडिशनल पेपर मेशे वर्क करती हैं, जहां मेरे पास इतनी सारी आर्ट क्राफ्ट सप्लाईज है, मैं इतने सारे इन सब चीजों के साथ काम करती हूँ। वो बिल्कुल नो कॉस्ट मटेरियल से काम करती है, जो घर में ही मिल जाता है उनको। उससे वो जो वंडर बनाती है, वो सब चीजें तो एक्सप्लेन भी नहीं कर सकते हैं। मैं कहती हूँ जहां मेरी इमेजिनेशन खत्म होती है, वहां से तो उनका काम स्टार्ट होता है। वो आज भी इस एज में भी बहुत बड़े बड़े काम चीजें बनाती हैं, झूले बड़े बड़े बनाती हैं ठाकुर जी के लिए। पूरा उन्होंने अपने घर का एक टेम्पल जो है, उस वो सारा का सारा उन्होंने पेपर मेशी वर्क से बना रखा है। पेपर मेशी मीन्स पेपर पल्प, और एक इस रीजन में, राजस्थान रीजन में, एक मिलती है फुलर्स अर्थ, ये जिसको मुल्तानी मिट्टी कहते हैं, जो फेस मास्क वगैरह में यूज होती है, उसको मिक्स करके जस्ट ये दो चीजें, इससे वो क्ले बनाती हैं और उससे वो ये सब बनाती हैं वो। Awesome, जी awesome. That's really very nice. Very, very interesting, man. Lots of जी love to your mom, to your mother-in-law, to your children, to your entire family. मुझे ये question एक अभी मन में आया है मैम, ये question, क्या गांव वाले क्या कहते हैं आपका काम देखकर? जी सभी बहुत ही खुश होते हैं, सच्ची कहूँ तो सब बहुत तारीफ करते हैं, इनकरेज करते हैं, और वो कहते हैं हम प्राउड फील करते हैं आपको देखकर। हम प्राउड फील करते हैं कि आप यहाँ रहते हो, हम सबके साथ रहते हो, हमसे मिले हुए हो। तो मेरी कुछ भी ये जो छोटी छोटी अचीवमेंट्स होती हैं, खुशियां होती हैं, मैं उनके साथ भी बांटती हूँ, उनको भी बताती हूँ। और मैं बहुत ही ब्लेस्ड फील करती हूँ कि मैं बहुत ही पॉजिटिव एनवायरमेंट में रह रही हूँ और मुझे इतने अच्छे अच्छे लोग अपने आसपास मिले हैं, जो मुझे अपलिफ्ट करने में, मुझे आगे बढ़ने में मेरी हेल्प कर रहे हैं। मैम, ये जो आपका वो जो थ्रेड पेंटिंग है ना, स्पीड थ्रेड पेंटिंग, ये जी कैसा स्टार्ट हुआ और कहाँ से सीखा आपने? क्योंकि 3 मिनट्स 4 मिनट्स के अंदर आप कृष्ण जी, भगवान कृष्ण जी का ये अवतार बनाए और गणेश जी का भी बनाए थे, तो ये कहाँ से सीखा आपने? जी ये है शायद 2014 की बात है कि मैं यहाँ अभी राजस्थान में हूँ, इससे पहले मैं गुजरात में थी। तो वहां जहाँ मैं रह रही थी, वहाँ एक लोकल लेवल पर टैलेंट हंट प्रोग्राम था। उस टैलेंट हंट प्रोग्राम में उन्होंने थ्री कैटेगरीज रखी हुई थी, म्यूजिक, डांस एंड अदर आर्ट। अब मैं उसमें पार्टिसिपेट करना चाह रही थी एज ए आर्टिस्ट, लेकिन आर्ट में जो भी आपको पता है कि पेंटिंग है या कुछ भी है, बहुत टाइम लगता है। तो वहां तो एक लिमिट टाइम, आपको टाइम लिमिट दी जाती है उसमें किया जाए। तो मैंने सोचा स्पीड पेंटिंग में ट्राई करती हूँ। तब मैंने स्पीड पेंटिंग वहां से स्टार्ट की थी, वो नॉर्मल ब्रश से थी। मैंने कृष्णा जी ही बनाए थे, वो वीडियो अभी भी मेरे पास मैंने संभाल कर रखा हुआ है। मैंने बहुत प्रैक्टिस की थी कृष्ण जी की, और लेकिन जब वो टैलेंट हंट पे पार्टिसिपेट करने गई तो उन्होंने रिफ्यूज कर दिया कि नहीं, ऐसी कोई कैटेगरी नहीं है हमारे पास, हमारे पास सिर्फ टैलेंट हंट के नाम पर आर्ट एंड सॉरी म्यूजिक एंड डांस ही है। इवन आज तक वो टैलेंट शो में वो दूसरी कैटेगरी बना ही नहीं रहे। टैलेंट का मतलब, टैलेंट शो का मतलब म्यूजिक एंड डांस ही है। तो मैंने शुरुआत वहां से की थी। मैं बहुत निराश हुई थी तब कि मैंने इतनी मैंने प्रैक्टिस की है, 1 मंथ तक प्रैक्टिस की है और फिर मुझे पार्टिसिपेट नहीं करने दिया। लेकिन आज मुझे लगता है कि इस बहाने मैंने एक नई कला को सीखा। फिर उसके बाद मैंने उसी स्पीड पेंटिंग, तब मैं ब्रश से ही करती थी, करते करते फिर मैंने सोचा थोड़ा सा अलग किया जाए इसमें। तो मैंने थ्रेड से करना शुरू किया, इसमें थ्रेड को कलर में डिप करके डिफरेंट स्ट्रोक से पेंटिंग बनाते हैं। तो इसमें भी बहुत प्रैक्टिस चाहिए होती है। आज भी मैं कोई एक मुझे परफॉर्मेंस कभी देनी होती है कहीं, जैसे लोकल ही देती हूँ मैं, ऐसा नहीं कि कोई बहुत बड़े
उस पे जाकर परफॉर्मेंस देती हूँ। तो एक परफॉर्मेंस के लिए ऑलमोस्ट मुझे 25 बार तो, 20 से 25 बार तो प्रैक्टिस मैं घर पर करती हूँ, क्योंकि इसमें जो सबसे बड़ी चीज है वो है टाइम लिमिटेशन। आपको 3 to 4 मिनट्स में आपको बनाना है। तो स्टार्टिंग जैसे मेरी सपोज 12 मिनट से होती है, उसको मैं फिर नेक्स्ट परफॉर्मेंस में 10 मिनट्स में लाऊंगी, नेक्स्ट प्रैक्टिस में करते हुए धीरे धीरे टाइम रिड्यूस करूंगी और साथ ही उसमें इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करूंगी। तो शुरुआत एक ऐसे टैलेंट हंट के बहाने हुई थी, और वो एक बहुत ही मैं ब्लेस्ड हूँ, मैं खुश होती हूँ कि चलिए इस बहाने मैंने शुरुआत हुई मेरी और मैंने कुछ अलग सीखा, और आज उस वजह से मैं जानी जाती हूँ। जब मैंने इंडियाज गॉट टैलेंट का ऑडिशन का एड देखा था तो मैंने सोचा वहां पर मैं अपना ट्राई करती हूँ, क्योंकि एक बहुत ही यूनिक आर्ट है ये। तो जब फर्स्ट राउंड वीडियो राउंड था, वीडियो राउंड में जैसे मैंने अभी माता जी की जो देवी माँ की है वो वाला वीडियो, मैंने वो ही वीडियो घर से शूट करके भेजा था। सेकंड राउंड में मैंने कृष्णा बनाए थे और जो जज थे वो इतने ज्यादा इम्प्रेस हुए थे वो कि मैं बता नहीं सकती हूँ। उन्होंने मेरा मोबाइल लेकर मेरे बाकी वीडियोज भी उन्होंने कहा था आप दिखाइए। उन्होंने लिटरली मुझे सब इतना टाइम देकर मेरा मोबाइल लेकर मेरे बाकी बाकी स्पीड पेंटिंग के, थ्रेड पेंटिंग के वीडियोज भी देखे थे। पर ठीक है, आगे के राउंड्स में बहुत बहुत ज्यादा टैलेंटेड लोग थे तो इसलिए मैं बहुत आगे तक तो नहीं पहुंच पाई, लेकिन ठीक है, ये एक जर्नी है और ये एक मैं कहती हूँ शुरुआत है। यस डियर मैम, दैट्स रियली वंडरफुल। और आप इसी तरह आगे और जाएंगे मैम आपका काम को लेकर, दैट्स रियली नाइस। ये तो हमें उम्मीद है आप बहुत बहुत फेमस, वर्ल्ड फेमस हो जाएंगे, बिकॉज यू नो यू शेयर ऑल दोज ब्यूटीफुल डॉल्स, जो एनिमल्स छोटे छोटे जो दिखाए ना, वो दैट इज रियली वेरी इंटरेस्टिंग, एंड द मिनिएचर वंस एंड द हॉर्स, इट रियली लुक्स सो ऑसम। एंड फ्लावर भी, अ पिंक कलर फ्लावर्स भी बनाए थे ना, वो भी लाइक इट लुक्स रियली वेरी नाइस, एवरी बिट, हर एक। तो अच्छी बात क्या है ना, आप एक तरह की चीज नहीं बना रहे, अलग अलग डिजाइन, अलग अलग पैटर्न्स बना रहे हैं, वो यूनिकनेस है, वो दैट इज द यूनिकनेस ऑफ योर्स। यस डियर, जी यू लाइक एंड्रयू टू शेयर एनीथिंग बिफोर वी एंड द सेशन मैम? कुछ कहना चाहेंगे सेशन एंड करने से पहले? जी, बस मैं यही सबसे कहना चाहूंगी कि खुद को नहीं भूल जाइए, खुद को बिल्कुल नहीं भूल जाइए। मैंने जैसे मैंने अपने एक्सपीरियंस शेयर किया, तो एक स्टेज पर आकर जब मैंने खुद को पहचाना, खुद को समय देना शुरू किया, तो रिजल्ट उसका आपके सामने है कि मैं मोनिका से आज मोना आर्टी बनी। अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस मुझे वापस मिला, अपना अपनी एक पहचान मैं बना पाई। तो यही सभी से मेरा ये रिक्वेस्ट है कि फैमिली, आपके रोल्स, वो सब आपकी प्रायोरिटीज हैं, लेकिन आप खुद भी अपनी सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। आपको अपना भी ध्यान रखना है, अपने पर समय देना है, और किसी भी काम को करने में डरिए नहीं। फेल होना सक्सेस की एक सीढ़ी है। मैं अपने इतने सारे प्रोजेक्ट, अपने इतने अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स आपको दिखाए हैं जो अच्छे बने हैं, लेकिन मेरी टेबल पर बहुत सारे ऐसे भी हैं जो फेल हुए हैं। तो लेकिन वो मैं उसको अपनी फेलियर नहीं मानती हूँ, मैं कहती हूँ मेरे ऊपर बढ़ने की वो सीढ़ी है, वो एक्सपीरियंस है। तो किसी भी फेलियर से डरिए नहीं। मुझे भी शुरुआत जो मैंने की तो 1 साल मेरा ऐसा ही निकला था। 1 साल में मुझे कोई अच्छा रिस्पांस नहीं मिला था, लेकिन मैं वहीं हार जाती, वहीं दिल छोटा करके रह जाती, तो शायद इतनी आगे तक नहीं बढ़ पाती। तो बस चलना शुरू कीजिए, रास्ते खुद ब खुद अपने आप खुलते जाएंगे। अपने लिए पॉजिटिव बोलिए, अच्छा सोचिए, उसके लिए कोशिश कीजिए। यूनिवर्स सुन रहा है, वो आपकी हेल्प करेगा उसको सच करने में। एक्सलेंट एक्सलेंट, थैंक यू सो मच, हैट्स ऑफ टू थैंक यू फॉर द ब्यूटीफुल यू नो यू। मैसेज दैट यू गिवन टुवर्ड्स द एंड। अंत में जो आपने मैसेज दिया बहुत बहुत अच्छा है, सभी के यू नो दे विल गेट द जोश, मिल जाएगी उन लोगों की, हाँ अगर मैडम कर सकती है तो हम भी कर सकते हैं। आपने कहा मेरे अच्छे प्रोडक्ट्स अभी आपको दिखाए, लेकिन थोड़े से प्रोडक्ट्स मेरे हैं यहाँ पे टेबल पे जो अभी मैं वर्क कर रही हूँ, मैं थोड़े बने थोड़े नहीं बन पाए, तो जी कंटिन्यू विद द जर्नी। एंड ये भी कहा आपने कि मैं 1 साल तो ऐसे चले गया ट्राई करते करते, लेकिन आज एक ऐसा दौर आया है आप सफल हो गई, यू आर वर्ल्ड फेमस नाउ, देर आर मेनी पीपल हु नो यू वेरी वेल, दैट्स रियली वंडरफुल मैम। आई लव द लास्ट मैसेज दैट यू शेयर्ड, वो हमारे लिए भी खास है और हमारे दर्शकों को भी बहुत खास है।
है मैम, थैंक यू वेरी मच, आगे भी आप बिल्कुल हमारे साथ जुड़े रहिए. यस डियर, थैंक यू सो मच फॉर ग्रेसिंग द प्लेटफॉर्म इंटरनेशनल फैब टॉक्स. हैव अ लवली टाइम अहेड, लॉट्स ऑफ लव फ्रॉम द एंटायर वर्ल्ड टू यू वेयर यू आर इन राजस्थान. थैंक यू सो मच डियर, थैंक यू. थैंक यू. माई डियर फ्रेंड्स, विद दिस वी कम टू एन एंड टू द इंटरनेशनल फैब टॉक्स. बिफोर वी एंड, एक छोटा सा काम कर दीजिए हमारे लिए, ये अच्छी सी वीडियो शेयर कीजिए दूसरे लोगों के साथ, ताकि वो लोग भी थोड़ा सा इंटरेस्ट ले ले अपनी जिंदगी में और कुछ ना कुछ बने, जैसा मोना मैम बन चुके हैं वर्ल्ड फेमस. आप भी बन सकते हैं, अगर आप सीखना चाहेंगे मैडम से, आप कनेक्ट कर सकते हैं मैडम के साथ. मैडम का फेसबुक पेज और मैडम के जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालेंगे. शेयर दिस ब्यूटीफुल वीडियो विद वन एंड ऑल डियर फ्रेंड्स, सच दैट मेनी पीपल कुड बी इंस्पायर्ड. इफ मैम कुड डू इट फ्रॉम अ लिटिल स्मॉल विलेज फ्रॉम which is in Rajasthan, you also can do it. There are several people in the city having access to so many things. So make use of your talent. If you don't have it, you could really develop that skill by taking small courses or attending certain classes, either online or offline. If you want to connect with Mona ma'am, you could connect with her online. She is out there ready to train you, to guide you, and to make you develop your own unique skills. So thank you so much. And if you like what we are doing on the International Fab Talks by connecting with unsung heroes like Monica Katare ma'am and several others, stay connected with us. Like, subscribe, share, and don't forget to comment. Thank you so much and stay blessed. Thank you, ma'am. Thank you very much. Thank you. Thank you.